क्या मीशो रॉकेट डील 9 रुपीज़ वाले सेल में आपके भी हाथ कुछ नहीं लगता, सोल्ड आउट हो जाता है? डोंट वरी गाइस, ट्रस्ट मी, अब लगेगा। ये इतना क्विक होता है, लाइक ये 2 to 3 सेकंड के लिए सिर्फ खुलता है और आपको बहुत ही ज़्यादा कंसंट्रेट करके इसे लूटना पड़ेगा। 1 सेकंड भी आपने वेस्ट नहीं करना है, वरना आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा। पिछली बार भी मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने 3 सामान लूटा था और वो बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स आए थे मुझे। तीनों 9 रुपीज़ के सामान थे जो मैंने लूटा था। इस बार फिर एक लूट था 2 अप्रैल संडे को, जिसमें एवरी 2 आवर्स पे जो था वो ये खुल रहा था पेज। इस बारी जो है मैंने 6 सामान लूटा है। इसमें से 2 मेरे काम के नहीं थे तो मैंने कैंसिल कर दिया। तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगी कि मैंने किस तरीके